एक्सीडेंट हो जाए किसी की मृत्यु हो तो जाए तो उसको दस साल की सजा जो गवर्नमेंट ने सुना है इसका हम विरोध करते हैं क्योंकि ये कानून गलत है क्योंकि हर कोई भी जो गाड़ी चलाने वाला कोई अमीर आदमी नहीं है गरीब आदमी है जो गुजरा उसका ज़्यादा से ज़्यादा 400 500 600 सौ रुपये रोज़ मिलता है इससे ज़्यादा मिलता नहीं जब ऐसे आदमी को अगर कभी मान लो कि 10 साल की सजा सुना दे तो उसका परिवार कैसे जिएगा गवर्नमेंट ने किस तरीके से कानून लाया है तो हम इसका विरोध करते हैं आने वाले समय में ऐसी चीज़ें ना आए मेरा नाम अयुब शेख टेम्पो चालक वेलफेयर एसोसिएशन कमेला दरवाज़ा सूरज सिटी ये जो दो दिन से चल रहा है जो ड्राइवरों के सुझाव में वो एक कायदा आया है इस कायदे को हम ना करते हैं और इसका निंदा करते हैं कि ये कायदा नहीं होने चाहिए हर ड्राइवर 24 24 कल्ला गाड़ी चलाता है वे, वे और सिटी लोकल में पाँच सौ रुपये रोज़ कमाता है ये कायदे में बेचारा क्या चलाएगा और क्या गरीब बच्चों को पालेगा इसके बच्चे क्या करेंगे और कोई आकाश में जानबूझ के कोई करता नहीं है हो जाता है कोई किसी ड्राइवर को भी उसकी भी जान की पड़ी है और हमारा कहने का मतलब ये कायदे से सख्त सख्त हमारे को नहीं होने चाहिए हम उसका ये कर रहे हैं निंदा कर रहे हैं कि ये कायदा सरकार ने वापस लेने चाहिए जो तीरी से चलता है जो बीमा पासिंग होता है उस तरह गाड़ी चलती है ड्राइवर का बीमा भी होता है और जानबूझ के कोई ड्राइवर किसी पर आपघात नहीं करता और जो ड्राइवर जो दारू पीता है उसको कड़क से कड़क सजा दो ये मेरी खुद की अपील है कायदे सर जो भी है और ये ड्राइवरों के बाल बच्चों का क्या जब कायदा लागू हो जाए ड्राइवर को सजा हो जाएगी तो इसके बाल बच्चे दस साल में क्या करेंगे वो छोटे छोटे लोग मर जाएंगे जो छोटे ड्राइवर हो मर जाएगा और जा शरद भाई राजपूत बरसों से हम कमेला दरवाजे पे धंधा करता है मेरा लाइसेंस है अठारह चार, चार चौरासी का तब तक यह कायदा जो अभी दो दिन से चल रहा है टीवी में समाचार में मोबाइल पे ये गलत है यह वापस लेना चाहिए सरकार ने